वालेकुम। आज हम आपको बताएंगे जी कि टाइमिंग चेन जब चेंज की जाती है तो उसके लिए कौन सी चीज़ का ख़ास ख्याल रखना होता है। ये आप बोर्ड देख रहे हैं, ये होता है इसका टाइमिंग चेन टेंशनर। नीचे इसका बोल्ट होता है यहाँ पे, ये 14 नंबर का। इसमें एक स्प्रिंग होता है, ये बेसिकली पंप का काम करता है। जब इसमें ये होल देख रहे हैं ये आप, ये ऑयल आता रहता है, इस नीचे चैम्बर बना होता है, इसके अंदर भरता रहता है और स्प्रिंग इसको ऊपर दबा के रखता है। जो टाइमिंग चेन ढीली होती जाती है, स्प्रिंग इसको ऊपर पुश करता है और ये ऊपर जाता जाता है, उसको चेन को टाइट करता रहता है। अब हमने टाइमिंग चेन इसकी खोली है चेंज करने के लिए। तो जब भी टाइमिंग चेंज आपने चेंज करनी है तो ये बोल्ट आपने लाजमी खोलना है। इसका खोलने का मकसद ये होता है इसका प्रेशर रिलीज़ करना, क्योंकि अब ये नीचे नहीं जा रहा और ये मैक्सिमम जितना टाइट हो सकता है, ये देखें ये ना ऊपर जा रहा है और मैक्सिमम टाइट होने की पोजीशन में है ये। तो इस टाइमिंग चेन लगाने में प्रॉब्लम भी आती है और ऐसी टाइमिंग चेन जब लगाते हैं तो गूंज करना शुरू कर देती है ओवर टाइट होने की वजह से। तो सबसे पहले हम ये वाला बोल्ट है ये खोलेंगे। खोलें जी ये 10 की टी से। अब ये देखें, अब ये ऊपर नीचे नहीं हो रहा। अब ये खोलते हैं, खोलें जी इसको। यहाँ से ऑयल निकलेगा और इसका प्रेशर सारा रिलीज़ हो जाएगा। अच्छा, अब ये देखें, अब ये फ्री हो गया हमारा, ये फ्री हो गया है। अब टाइमिंग चेन आराम से लग जाएगी। उसके बाद जितना इसको टाइमिंग चेन को टाइट करना होगा, ये ऑटोमेटिकली जो टेंशनर है उसको टाइट कर लेगा। तो टाइमिंग चेन लगाने के बाद उसके बाद आपने फिर ये बोल्ट लगा देना है। ये ऑटोमेटिकली जितना ऑयल आना होगा आ जाएगा, जितना टाइट करना होगा इसको कर लेगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।